ऐसे ही अहम खबरों से बाखबर रहे रियासत टीवी के साथ। रियासत टीवी को यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर करें। इसके अलावा इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी रियासत टीवी को फॉलो करें। लेटेस्ट अपडेट्स के लिए रियासत टीवी के साथ जुड़े रहे। Good morning and welcome everybody. Today we have gathered here at Hotel Taj Deccan in Banjara Hills. The purpose of today's program and press meet is to do the launching of official brochure of our company project. The project which we are going to establish and start, it is Villas project, and today is Villas brochure launch ceremony under the great leadership of Hussain. He's the managing director of the company, sitting right side at my, and at my left side sitting Hussain and Sons Builders and Develop Companies Director Shamshabad Hussain, and myself, Dr. M. A. Najib, International Peace Ambassador, as well as associated with this project under the banner of Hussain and Sons Builders and Developers for this project of villas. The location of villas which is going to be constructed and built is at Fort Grand premises under the community of Fort Grand gated community in Shamshabad area, which is near to Hyderabad International Airport. There we have got our lands and proposal. So we are building individual villas there at our lands, which is the size of 500 square yards. In that we are building triplex villa, duplex also. With all this, we are taking international standards measurements from the experts from Dubai and United Kingdom who have got very good experience there in the construction and building. In that company's association, we are working on this project to maintain all these international standards. We have associated with international construction companies and developers, and also interior designer Mr. Shafi. Under his leadership, all the designs have been so we are about to start our program to launch and to explain about the details and the program. और इस बारे में हमारे एक्सपर्ट साथ में जो है वो भी आपको बताएंगे। और हमारे एक्सपर्ट टीम के साथ इंडिविजुअल 101 टॉक होगा, बैठ के आप अपने लेवल पे जो है ना जिस किस्म की भी आपको जो है ना डाउट्स है, हमारे टर्म्स एंड कंडीशन क्या होते हैं, उसके लिए पेमेंट मोड कैसा होता है, और भी क्या क्या फैसिलिटीज होती हैं उसके लिए, उस सारी चीज़ों पे बातचीत की जाएगी। और जो भी अपने पर्सनल लेवल पे अपनी पर्सनल रिक्वायरमेंट पे बात करना चाहते हैं, जैसे कि अब हमारे ब्रोशर में जो है ना कुछ हमने जो है ना कुछ विलास की जो है ना मतलब प्रपोज्ड विलास की जो है ना पिक्चर्स वगैरह भी बनवाए हैं। हमारे एक्सपर्ट्स यहाँ पर खड़े हैं जिन्होंने इसके ऊपर काफी मेहनत करके बनाई है। तो इसमें हम जो है ना इसके अलावा भी इफ ए क्लाइंट इज हैविंग हिज ओन idea or own plans, he want any modifications in that, so we are flexible to work on this and we are ready to proceed for that. And whoever want to come forward, they can come forward. And today's program we have called not only for this launch as well as to train and to explain regarding these programs to our people, those who are doing coordination in between the client and the company. They will also be known and they will also be trained about this program और किस तरह से बताना चाहिए, किस तरह से बोलना चाहिए इसके ऊपर। तो हम अपनी टीम के साथ भी उस सिलसिले में जो है ना मतलब कोऑर्डिनेशन रहेगा हमारा और हम काम करेंगे। बाज़ाब्ता हमारी टीम काम कर रही है इसके ऊपर। जैसे कि मैंने अभी स्टार्ट में बताया कि एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड और एक्सपर्टीज को लेकर हम इसको जो है ना काम कर रहे हैं, इस पर बात कर रहे हैं और गवर्नमेंट के सारे अप्रूवल के साथ इस पर हम वर्कआउट करेंगे। और जिसके जो भी डाउट्स हैं बायर्स और जो है ना प्रोस्पेक्टिव क्लाइंट जो आना चाहते हैं, हमारे से बात करना चाहते हैं, हमारा ऑफिस जो है ना बाबू खान स्टेट बाबू खान मिलेनियम में जो है ना सोमाजी पे लोकेटेड है।
वहां पर आ सकते हैं, आकर इसके बारे में और तफसीलात हासिल कर सकते हैं. So address and details will be given regarding our office and our team of experts in sales and marketing and interiors and designers. They will be sitting. So Mr. Shafi and team, they have got their team of explaining about the technicalities and all. Because I am not a technical person, I have got my expertise in sales and marketing. So that expertise I can explain and I can tell. But the technicalities, we have technical team and we have team of sales and marketing also. They will also explain about the project and program, how it's going to be. So this is what I want to convey the message, and I really want to thank all our media friend and hotel management for providing this opportunity to speak in front of you. So thank you so much. Thank you all. उसके अंदर सर मिनिमम देखिए साहब, वो ग्राउंड से लेके जो है ना मतलब 2 रहेगा, 3 तक रहेगा, क्योंकि वो नॉर्म्स भी देखना पड़ता है गवर्नमेंट के, उस हिसाब से रहेगा सर. ये इस फील्ड में हमारे जो पार्टनर्स है उनका दूसरा तीसरा प्रोजेक्ट है, हम उनके साथ एसोसिएटेड, दिस फर्स्ट पारस. So we have got with this we have got some other future plans also. हम जो है ना आगे बीएन रेड्डी नगर में भी हमारे 10 एकड़ लैंड पे भी जो है ना उसको हम प्रपोज कर रहे हैं, प्लान कर रहे हैं. कुछ गवर्नमेंट अप्रूवल्स के लिए हम लोग वेट कर रहे हैं उसके लिए. Once we get that, so we will proceed for that also. There it will be reduced price. Here we are having some international standards prices and the quality and everything. Example, it will go 3 to 4 crores minimum, like that. Yes. G+2 triple X also there. 3 हाँ, इट्स नेगोशिएबल, क्योंकि एक बात होता है कि कस्टमर्स की उनकी कुछ रिक्वायरमेंट है तो उसके हिसाब से भी हम बनाते हैं, उसको वर्कआउट करते हैं. या विलास का जो लॉन्च होने जा रहा है, मेरे साथ यहाँ पर मौजूद है माशाल्लाह नजीब साहब, ये जो है इस प्रोजेक्ट के कार्यकर्ता है, यहाँ पर उनसे कुछ मालूमात करने की कोशिश करते हैं. नजीब साहब अस्सलाम वालेकुम. तो नजीब साहब ये बताइए, आज जो विलास का लॉन्च होने जा रहा है तो किस प्रोसीजर है, क्या प्रोसीजर है, किसी को ये विलास लेना है तो कैसा आना चाहिए, कैसा पता करें आपसे? सर एक्चुअली ये जो है ना हमारा आज का जो प्रोग्राम का मकसद है, ये जो है ना विलास का जो है ना वो है ब्रोशर की लॉन्चिंग सेरेमनी है आज होटल ताज डेक्कन बंजारा इसमें. तो मैं इस प्रोग्राम के मतलब जिम्मेदार होने के नाते मैं आपसे ये बात बताना चाहूँगा कि हमारे पास डुप्लेक्स और ट्रिप्लेक्स का विलास का प्रोजेक्ट है. ये जो है ना फोर्ट ग्रैंड फोर्ट के जो है ना जो प्रेमिसेस है उसी में जो है हमारे प्रोजेक्ट है जी. तो उसी पे हम वर्कआउट कर रहे हैं और आज जो प्रोग्राम जो बुलाया गया है इसी सिलसिले में हम पूरे सारे लोगों को बुलाए हैं जी कि इसको किस तरीके से हम जो है ना इसके बारे में एक्सप्लेन कर सकते हैं. और बहुत सारे क्लाइंट भी हमारे पास आए हैं आज, और साथ साथ बहुत सारे एजेंट्स हैं जो मार्केटिंग करते हैं जिसकी नॉलेज है. तो हम सबको बुलाए हैं यहाँ पे और प्रेस मीट भी बुलाए हैं ताकि हम इसके बारे में तफसीलात बताएं और इसके अंदर क्या क्या चीज़ें हम किस तरह से फैसिलिटीज देंगे, इसकी प्राइसिंग कैसी होगी, इसकी टेक्निकलिटी क्या है, कैसे इसको हम जो है ना प्लान कर रहे हैं, कितने टाइम में हम इसको जो है कंप्लीट करेंगे, और इसका जो है ना इंस्टॉलमेंट सिस्टम कैसा होगा, पेमेंट का सिस्टम कैसा होगा, सारी चीज़ इसके बारे में डिस्कस करने के लिए आज हम सबको बुलाए हैं जी. तो यही मकसद से आज हम सबको बुलाए. तो साहब आप कोई कस्टमर आपके पास आया तो कहाँ पर आना चाहिए, कैसा अडप्ट करे आपसे? सर हम इसके लिए जो ना हमारा ऑफिस है बाबू खान मिलेनियम में, वहाँ पर हमारी सेल्स टीम बैठी हुई है, मार्केटिंग बैठी हुई है. जो भी इंटरेस्टेड है वो लोग वहाँ पे आके जो है ना सेल्स टीम से रब्ता कर सकते हैं और उनको सारी चीजें तफसील बताई जाएगी. सर यहाँ पर आपके साथ टेक्निकल भी बंदे होंगे जहाँ तक मेरा ख्याल है, तो वो लोग जो है कितने दिन में तैयार करके देंगे आप कस्टमर्स? ये सर डिपेंड करता है कस्टमर्स की. बात क्या है उनके कस्टमाइज भी वो लोग जो है कुछ फरमाइश करते हैं, ख्वाहिश करते हैं कि वो उनके मुताबिक हो, उसके हिसाब से टाइम ड्यूरेशन डिपेंड करता है. मगर हमारे साथ अभी आज यहाँ पर हमारी टेक्निकल टीम भी मौजूद है, हमारे इंटीरियर डिजाइनर भी है, हमारे एक्सपर्ट भी है. इसके लिए हम जो है ना फॉरेन कंट्री से भी हमने जो है ना मतलब एक्सपर्ट्स की मदद ली है, क्योंकि अब आज वी आर लिविंग इन ग्लोबल विलेज और बहुत सारे लोग अब बाहर कंट्रीज में रहते हैं. हमारे यहाँ पर एनआरआईज है, वो लोग उनका इंटरनेशनल स्टैंडर्ड जैसे वहाँ रहते हैं अमेरिका, लंदन, कनाडा या दुबई में, तो उस हिसाब से हम इस विलास को जो है ना बनाने के लिए वर्कआउट कर रहे हैं. और हम इसके लिए लंदन से और दुबई से जो है ना जो वहाँ की जो बड़ी बड़ी कंपनीज हैं उनके साथ टाइप करके हम डिजाइन वगैरह पूरे जो है ना उसकी इंटीरियर, उसका एक्सटीरियर कैसा होना चाहिए, उनसे हम दोनों कोऑर्डिनेशन काम करके ले रहे हैं. सर ये अक्सर देखा गया कि जो अक्सर ऐसे प्रोजेक्ट लेके पब्लिक आ गई मार्केट में तो अक्सर फ्रॉड होता है, तो आप लोग की गारंटी कैसे है, कैसे आप लोगों को यकीन दिलाएंगे, तवक्को दिलाएंगे कि जो फ्रॉड नहीं है ये जेन्युइन है? सर इसमें क्या है, सबसे पहले हम गवर्नमेंट परमिशन के साथ काम कर रहे हैं, गवर्नमेंट परमिशन मिले तभी हम उसको जो है ना काम को आगे बढ़ा रहे हैं. दूसरा, हम कोई चीज इनसे एडवांस हम कोई ज्यादा पैसे नहीं ले रहे हैं. वी आर डूइंग ऑन ओन. आइए देखिए हमारे मॉडल विला को देखिए, उसके बाद सेटिस्फेक्शन होने के बाद ही
हम एग्रीमेंट साइन करेंगे, ड्यूरेशन का जो भी उसका टर्म्स एंड कंडीशन बात होगी उसी हिसाब से प्रोसीड होंगे। जी, क्योंकि ये अक्सर देखा गया है, तकरीबन देखा गया है कि जो है ये प्रोजेक्ट्स में ये घोटाले होते हैं, तो लोग जो है यहाँ पर आपके पास अप्रोच होने डरेंगे, तो उसके बारे में क्या ख्याल है आपका? नहीं, आपकी बात से मैं सहमत हूँ क्योंकि बहुत सारी मतलब हुआ है ऐसी चीजें मार्केट बिल्कुल, में, बिल्कुल, यहाँ पे भी बिल्कुल। बहुत सारे स्टेट्स में ऐसी चीजें हुई है और हम जो है ना उसको टू बी हमेशा एक सेफ साइड के लेके हम उस पर काम कर रहे हैं, वर्कआउट कर रहे हैं और हम उम्मीद करते हैं कि इसको जो है ना हम अच्छी तरीके से फुलफिल कर सकेंगे और अच्छा वर्कआउट कर सकेंगे। एक विला कितने स्क्वायर यार्ड का रहेगा और क्या कीमत रहेगी ये इसकी? विला जो है ना, एक विला हमारे यहाँ 500 स्क्वायर यार्ड का एक विला है और इसकी कीमत 2.5 करोड़, 3 करोड़, 4 करोड़ के विले की जो है ना स्टैंडर्ड के हिसाब से, इसकी क्वालिटी के हिसाब से निगोशिएबल है इसलिए। जी, जी। तो क्या सहूलतें दे रहे हैं आप कस्टमर को? सर इंटरनेशनल स्टैंडर्ड में जो है ना एक विला में जो सहूलतें होती है, जो सहूलतें दी जाती है, वो सारी सहूलतें ले रहे हैं और हम उसमें कोई जो है ना एडवांस पेमेंट्स, एडवांस कोई ऐसा लेके नहीं कर रहे हैं। जितना हम बात कर रहे हैं, जितना एग्रीमेंट कर रहे हैं, उसके हिसाब से उनको उतना काम करके देंगे, इंस्टॉलमेंट के हिसाब से हम जो है सहूलत देके हम पैसा लेंगे। तो आपके प्रोजेक्ट की स्पेशलिटी क्या है? लोग तो ऐसे उतर गए हैं मार्केट में, तो आपके प्रोजेक्ट की स्पेशलिटी क्या है? सर प्रोजेक्ट की स्पेशलिटी ये है कि जो है ना हम प्रोजेक्ट में इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स को हम जो है ना वहाँ पे मद्देनजर रख रहे हैं क्योंकि बहुत सारे एनआरआई जो फॉरेन कंट्रीज में रहते हैं वो लोग चाहते हैं कि उनके स्टैंडर्ड के हिसाब से, अमेरिका में, लंदन और दुबई वगैरह जो रहते हैं उनके स्टैंडर्ड के हिसाब से उनको वो चीज़ चाहिए, तो वो जो है ना उसको हम मद्देनजर रखते हुए हम उस पर वर्कआउट कर रहे हैं। यानी कि ये जो प्रोजेक्ट लेकर आए हैं ये पूरे हाई-फाई है, मिडिल क्लास का आदमी अफोर्ड नहीं कर सकता, इनके बारे में क्या ख्याल है आपका? सर उसके अंदर आप जो है लोग ना उन लोग को भी मद्देनजर रखते हुए काम इसके लिए करना था हम आप लोग। देखें, ये अगर हमारा एक कामयाब प्रोजेक्ट हो जाए तो इसके साथ साथ हम जो है ना दूसरी जगह भी एनडी में जो हम लोग बात की है जी। वहाँ पर वर्कआउट करेंगे इंशाल्लाह। अच्छा। जो हर एक तो नाज़रीन ये थे जो है नजीब साहब काफी अच्छी बातें बताई हैं कि जो है नेक्स्ट प्रोजेक्ट जो है मिडिल क्लास के लिए भी होगा, इंशाल्लाह उसकी भी तैयारी चल रही है। इंशाल्लाह फिर ऐसे दिलचस्प प्रोग्राम आपको दिखाता रहेगा। आप हमें इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज। थैंक यू सो मच।